दो हैं, एक ऊपर है। यही सो के जाएगी दोनों। ये इसको मार देगी, जो ऊपर है ना वो उसको खाने के लिए आई है। इनकी लड़ाई है। पीछे से और आ रही है। ये कुत्तों से बच रही है, सब बच गई है। नींद भी आ गई है इसको तो। अभी और भी बिल्लियाँ हैं नीचे। अगर उसको ग्लास का दूध लिया ना, इनको दूध दे दूँगी। मैंने पकड़ लिया, छोड़। अरे क्या करता है? चूचू,